जो वर्लपुल का आर ओ है इसमें ये दिक्कत है। कि ये लाइट में लगाते ही लगता है साउंड करने। अब देखेंगे ये किस वजह से साउंड करता है। हमने इसे खोल रखा है और ये इसका यूवी फिल्टर हमने बाहर निकाल रखा है। यूवी फिल्टर और ये है यूवी फिल्टर का बूस्टर जो यूवी फिल्टर को रन कराता है। यूवी फिल्टर को हमने हाथ में ले लिया, इसका हमने ये निकाल लिया। देखिए यह पूरी तरह से ब्लैक है। ये इसके अंदर का जो टंगस्टन है वो जल चुका है, इसी के वजह से इसमें परेशानी आ रही है। अब हम इसको नया चेंज करके देखेंगे। आप है क्या करिए बताइए।